हेलो, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। मैं हूं आपका दोस्त रहमान, एक बार फिर एक नए वीडियो के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हैं, मैं आ गया हूं एक नया वीडियो लेकर। इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताएंगे कि VRV X सीरीज़ में किस प्रकार से हम लोग वैक्यूम करते हैं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं किस प्रकार से प्रैक्टिकली इसमें किया जाता है। दोस्तों, प्रैक्टिकल करते टाइम आप इस बात का ध्यान रखें कि कभी भी आप अकेले इस प्रकार का प्रैक्टिकल ना करें। इसमें चोट लगने की संभावना होती है और मशीन भी डैमेज हो सकती है। तो दोस्तों, जब भी आप इसको करें तो एक्सपर्ट टेक्नीशियन या फिर अपने टीचर की उपस्थिति में ही इसको परफॉर्म करें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ये एक VRV X सीरीज़ है। ये इसका PCB बोर्ड है, मेन PCB बोर्ड। देखने में ये बिल्कुल VRV के 4 की तरह ही दिखता है। इसके अंदर काफ़ी स्पेस होती है। चलिए देखते हैं। ये देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं इसके अंदर काफ़ी जगह है। इसमें 2 कंप्रेसर लगे होते हैं, एक्यूमुलेटर और ऑयल सेपरेटर होता है दोस्तों। और दोस्तों, ये जो सामने आप देख पा रहे हैं, ये इसका 4 वे वॉल्व है। और दोस्तों, इसमें जो है 2 वॉल हैं, वॉल A और ये वॉल B। और ये जो तीसरा वाला है दोस्तों, ये चार्जिंग पोर्ट है। यहाँ से हम लोग गैस चार्ज करते हैं। दोस्तों, इसमें जो है ऑटोमेटिक गैस चार्जिंग लेता है। इसको फ़िलहाल हम लोगों ने वैक्यूम में लगा रखा है दोस्तों 1 घंटे से। ये हमारा माइक्रोमीटर है। इसमें हम लोग चेक करते हैं वैक्यूम हुआ या नहीं। इसको ऑन करते हैं दोस्तों, देखते हैं। फ़िलहाल दोस्तों अभी इसमें कुछ दिखा नहीं रहा है, इसमें ATM दिखा रहा है, अभी नहीं बता रहा है। इसको जो है हम लोगों को 500 से 700 माइक्रोन पे वैक्यूम करना होता है, जिसमें लमसम हमारा 5 से 6 घंटा लग जाता है। इसको फ़िलहाल बंद करके रख देते हैं, वैक्यूम होने देते हैं। दोस्तों, ये हमारा वैक्यूम पंप है, आप देख सकते हैं। और ये PCB सर्किट बोर्ड में जो है कनेक्टर में अभी हम लोगों ने सप्लाई नहीं दिया है दोस्तों। इसमें थिम्बल लगा के अभी कनेक्शन करेंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अब हम लोग तब मिलेंगे कमिश्निंग के टाइम पे। మీకు ఈ వీడియో నచ్చినట్లయితే లైక్ చేయండి, షేర్ చేయండి, సబ్స్క్రైబ్ చేయండి. రెగ్యులర్ నోటిఫికేషన్స్ కోసం బెల్ బటన్ని